नमस्कार दोस्तों, आज ये ट्रैक्टर है एक महिंद्रा 265। ये बिक्री के लिए है। आप देख सकते हैं ये बच्चे इस पर बैठे हुए हैं। इसके पिछले टायर 13 के हैं, 13/28 के, जो कि 25 पैसे करीब हैं। और अगले टायर BKT के हैं, वो बिल्कुल नए हैं। और ट्रैक्टर बिल्कुल जेन्युइन है, कोई भी रीपेंट नहीं है, कोई कुछ नहीं है। और कहीं से ऑयल लीकेज नहीं है, और कहीं से भी ट्रैक्टर में बिल्कुल भी चाबी नहीं लगी हुई है। और ये बच्चे बैठे हुए हैं। और ट्रैक्टर के सारे मीटर्स, सारी वायरिंग, सब कुछ एकदम ठीक है। और आप देख सकते हो कि ट्रैक्टर को, अगर किसी भाई को ये ट्रैक्टर अगर चाहिए, किसी भी भाई को, तो संपर्क कर सकता है। तो अभी ये शिवम यादव ट्रैक्टर को चला के दिखाएंगे। हाँ, देखा दोस्तों,